પ્રધાનમંત્રી એકસો ચોવીસમી મન કી બાતની કડી રજૂ કરી હતી જેમાં તેમણે શુભાંશુ શુક્લાને શુભેચ્છા આપવાની સાથે ઇન્ટરનેશનલ પોલીસ અને ફાયર ગેમ્સની વાત કરી હતી તો ભારતીય સ્વચ્છ ભારત મિશનની પણ તેમણે વાત કરી હતી આવો જોઈએ એક વિશેષ અહેવાલ પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદીએ મન કી બાતમાં અવકાશમાં જઈને આવેલા શુભાંશુ શુક્લાનો તેમજ ચંદ્રયાનનો ઉલ્લેખ કર્યો હતો कहू के चंद्रयान त्रन सफलों में मुझे याद है जब अगस्त 2023 में चंद्रयान तीन की सफल लैंडिंग हुई थी तब देश में एक नया माहौल बना साइंस को लेकर स्पेस को लेकर बच्चों में एक नई जिज्ञासा भी जागी अब छोटे छोटे बच्चे कहते हैं

उनके बीच होने वाला स्पोर्ट्स टूर्नामेंट इस बार यह टूर्नामेंट अमेरिका में हुआ और इसमें भारत ने इतिहास रच दिया भारत ने करीब करीब 600 मेडल जीते इकहत्तर देशों में हम टॉप थ्री में पहुंचे उन वर्दीधारियों की मेहनत रंग लाई जो दिन रात देश के लिए खड़े रहते हैं हमारे ये साथी अब खेल के मैदान में भी झंडा बुलंद कर रहे हैं मैं सभी खिलाड़ियों और कोचिंग टीम को बधाई देता हूं साथ ही तमने स्वच्छ भारत मिशननी बात करता अमदावाद ना रिवर फ्रंट खाते करेला सफाई कार्यन नो उल्लेख करयो होतो तमने कहयो कि मिशन ने 11 वर्ष पूरा थशे पंद्रह करोड़ से अधिक लोगों ने इसमें भाग लिया यह कोई सामान्य संख्या नहीं है यह स्वच्छ भारत की आवाज है साथियों स्वच्छता को लेकर हमारे शहर और कस्बे अपनी जरूरतों और माहौल के हिसाब से अलग अलग तरीकों से काम कर रहे हैं और इनका असर सिर्फ इन शहरों तक नहीं है पूरा देश इन तरीकों को अपना रहा है साथ ही प्रधानमंत्री आगामी महीने आता स्पेस डे नो उल्लेख करता जन कि देश में स्पेस रहा है 5 वर्ष अगाव 50 કરતા ઓછા સ્ટાર્ટઅપ્સ હતા જે આજે 200 થી વધુ થઈ ગયા છે દેશ મે સ્પેસ સ્ટાર્ટઅપ્સ બી તેજી સે બઢ રહે છે 5 સાલ પહેલા 50 સે ભી કમ સ્ટાર્ટઅપ થે આજ 200 સે જ્યાદા હો ગયે છે sirf space sector મે સાથીઓ આગલે મહિને 23 اگસ્ટ કો साथ ही देश में इंटरनेशनल केमिस्ट्री ओलंपियाड में देश नाम रोशन करनेारा विद्यार्थियों का उल्लेख करिने तमने शुभकामनाओ पाठवी हती हमारे छात्रों ने इंटरनेशनल केमिस्ट्री ओलंपियाड में मेडल जीते हैं देवेश पंकज संदीप कुची देवव्रत प्रियदर्शी और उज्जवल केशरी इन चारों ने भारत का नाम रोशन किया मैथ्स की दुनिया में भी

दूरदर्शन समाचार अहमदाबाद